अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ पे कितना सारा मिनी कार पलटी हो गया है। बच्चों देखो, अरे अरे अरे, ये तो रेसिंग वाला मिनी कार है। ये क्या हो गया बच्चों? यहाँ पे देखो एक और मिनी कार बच्चों, ये भी पलटी हो गया। अरे बाप रे बाप, इसका तो पहिया ही नहीं है बच्चों। देखो, अरे बाप रे बाप। बच्चों इधर मैं आता हूँ तो यहाँ पे देखो एक टेम्पो भी पलट गया है। ओ माय गॉड, ओ लट गया। देखो बच्चों, ये टेंटू यहाँ पलटी हो गया था, इसको सीधा मैं करता हूँ। और यहाँ पे देखो बच्चों, हेलीकॉप्टर भी है, ये भी पलटी हो गया। उसको उठाता हूँ यहाँ से। देखो इसमें बैठा एक ड्राइवर भी बैठा है। देखो ये तो हवा में उड़ता है। देखो हेलीकॉप्टर कितना मस्त लग रहा है बच्चों, ये देखो उड़ के जाएगा। अरे बाप रे बाप, यहाँ देखो बच्चों, ट्रैक्टर में जेसीबी लेके जा रहा है। ओ माय गॉड, देखो कितना मस्त लग रहा है, जेसीबी गाड़ी है। और ये मेला लेके जा रहा है जिसे गाड़ी को। ये देखो, ये तो भाई ड्राइवर बैठा ट्रैक्टर में। देखो देखो, और यहाँ पे दो कार भी है। ये तो पुलिस कार लग रहा है बच्चों। देखो एक 5G स्पोर्ट कार है, कितना मस्त लग रहा है बच्चों। ये इसका स्पीड भी काफी मस्त लग रहा है। देखो देखो, ये बच्चों यहाँ पे देखो बड़ा वाला पुलिस कार है। ऐसे बच के रहना भाई, ये पुलिस कार है बच्चों। इसको देख सकते, स्पीड काफी मस्त है। पीछे देख सकते हो, इसको किंग लिखा हुआ है। और यहाँ पे बच्चों एक बड़ा सा ट्रक है। देखो देखो बच्चों, इसमें कार भी है ऊपर में, ट्रक के ऊपर में। और इसका पहिया भी नहीं। ओ माय गॉड, इसका पहिया कहाँ गायब हो गया? और ट्रक ड्राइवर देखो, अरे रे बाप रे बाप, यहाँ तो डायनासोर बैठा है इधर। देखो बच्चों, अरे बच्चों देखो देखो, यहाँ पे तो एक गैंडा भी सो गया है। ओ माय गॉड, यहाँ पे देखो, यहाँ पे कितना सारा, अरे बाप, यहाँ पे रोड रोलर है बच्चों। और यहाँ पे देखो, ये तो पलटी हो गया था। चलो चलो आगे देखता हूँ। अरे बाप रे बाप, देखो बच्चों, यहाँ पे कितना ढेर सारा जंगली जानवर है। ओ माय गॉड, देखो देखो, यहाँ तो एक फोन भी है। अरे फोन करता हूँ फटाफट से, क्योंकि बंदूक लाना पड़ेगा। देखो बच्चों, मेरे पास बंदूक भी आ गया। तो सभी जंगली जानवर को मारना पड़ेगा बच्चों। यहाँ पे कितना सारा खतरनाक जानवर है यार। सभी को यहाँ पे गाड़ियां भी है, तो लेके जाना पड़ेगा बच्चों। यहाँ से ट्रैक्टर है मेरे पास, तो ट्रैक्टर में क्या करेंगे, सारा जंगली जानवर को मैंने मार दिया, और ट्रैक्टर में ही लोड करके सभी जंगली जानवर को ले जाना पड़ेगा बच्चों। अरे अरे, चलो चलो भाई, ट्रैक्टर ड्राइवर चलाओ। चलो चलो, सभी को यहाँ लोड करो। अब मजे से ले जाएंगे सभी जानवर को पूरा जंगल के उधर बच्चों। चलो चलो, अरे चलो, ये तो मैं ले जा रहा हूँ। देखो कितना सारा लोड हो गया जंगली जानवर। अरे बच्चों, यहाँ पे मेरा तो ट्रक छूट गया। ट्रक को भी लाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें कार लोडिंग है बच्चों। चलो चलो कार, अरे मेरा ट्रक तो स्टार्ट ही नहीं हो रहा पूरा। अब क्या करना पड़ेगा बच्चों, ट्रक मेरा स्टार्ट नहीं हो रहा, कार लोड है। तो क्या करना पड़ेगा, जेसीबी मंगाना पड़ेगा भाई। जेसीबी धक्का देगा तभी तो स्टार्ट होगा ना ट्रक। अरे चलो चलो, धक्का ही दे रहा, ये खींच रहा भाई जेसीबी ट्रक को, बट स्टार्ट ही नहीं हो रहा। देखो क्या खराब हो गया ट्रक में। ये तो लोड है भाई, पूरा ओवरलोड है, कार लोड है इसमें। और मेरा ट्रक तो स्टार्ट ही नहीं हो रहा, पीछे धक्का देना पड़ेगा लग रहा है जेसीबी मशीन से। ये तो स्टार्ट ही नहीं हो रहा भाई, इसमें क्या खराब हो गया, तेल नकरा नहीं है बच्चों। चलो पीछे से मैं धक्का ट्राई करता हूँ, ट्रक स्टार्ट होता है कि नहीं। ये मेरा देखो, पीछे से मैंने धक्का दे दिया, ट्रक को स्टार्ट हो गया। अब तो ये पूरा घर की ओर चल जाएगा। तो ये मेरा ट्रक खराब हो गया था। तो वीडियो लाइक करना भी दोस्तों, सब्सक्राइब करना चैनल को।